अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इनोवेटिव स्क्वाड और मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त रजब काज़मी। और आज की वीडियो में हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं। क्या अनबॉक्स करने जा रहे हैं? एक मिनट लेकर आता हूं। ये अनबॉक्स करने जा रहे हैं। जी दोस्तों, जैसा कि आपने देख लिया कि आज की वीडियो में हमारे पास मौजूद है ऑडियोनिक का मस्ती 125 स्पीकर, जिसके अंदर हमें 12 इंच का वूफर दिया गया है और एक वायरलेस माइक दिया जाता है इसके अंदर। और इसके ऊपर लिखा हुआ है कि ये रिचार्जेबल भी है। और उसके अलावा यहाँ पर लाइव रिकॉर्डिंग का मोड भी इसके अंदर दिया जाता है। USB सपोर्टेड है, TF कार्ड स्लॉट है इसके अंदर, बिल्ट इन बैटरी है और बिल्ट इन FM रेडियो भी है। और उसके साथ साथ हमें इसके अंदर एक स्टैंड और एक रिमोट भी दिया जाता है। और अगर मैं आपको बॉक्स की दूसरी साइड दिखाऊं तो इसके ऊपर सबसे पहले हमें दिया गया है ब्लूटूथ, इजी टू पेयर विद एनी ब्लूटूथ अनेबल डिवाइसेस सच एज आईफोन, iPad और एनी अदर ब्लूटूथ सपोर्टेड डिवाइसेस। उसके बाद हमें लिखा हुआ मिलता है USB सपोर्टेड, यानी कि ये इसके ऊपर कोई भी किसी किस्म की भी USB आप MP3 सॉन्ग्स डालकर प्ले करेंगे तो ये चलेगा। उसके बाद हमें तीसरे नंबर पर लिखा गया है कि वन वायरलेस गोल्डन माइक, इसके साथ एक वायरलेस गोल्डन माइक भी आता है और TF कार्ड सपोर्टेड है। ये लाइव रिकॉर्डिंग का इसके अंदर मोड शामिल है, यानी कि आप जो चीज़ इसके ऊपर सुन रहे होंगे या माइक के ऊपर जो बोल रहे होंगे वो आप उसको लाइव रिकॉर्ड भी कर सकते हैं किसी TF कार्ड में या किसी USB के अंदर। उसके बाद हमें AC पावर्ड का मोड मिलता है कि डायरेक्ट इसको हम AC पावर्ड पे भी चला सकते हैं। नेक्स्ट मोड हम देखते हैं तो इसके अंदर मोड तो नहीं, रिमोट कंट्रोल के बारे में लिखा गया है कि इसके अंदर रिमोट कंट्रोल भी हमें मिलता है। और उसके नीचे हमें बिल्ट इन FM रेडियो का मोड भी इसके अंदर अवेलेबल है। और लॉन्ग बैटरी टाइम इसके ऊपर लिखा गया है, इट ऑफर्स लॉन्ग बैकअप रिचार्जेबल बैटरी विद सिंगल गो चार्जिंग। उसके बाद कंट्रोलर्स इसके बैक साइड पे मौजूद है। इको फंक्शन, इसके अंदर इको का फंक्शन भी मौजूद है। और DC इन पावर्ड, यानी कि AC पावर्ड, जिसके पहले मैंने आपको बताया कि जैसे 220 नॉर्मल हमारी AC सॉकेट्स के अंदर जो वापडा या आइस्को या किसी किस्म की यूटिलिटी जो हमारी आती है वो 220 पर आ रही होती है, उसको AC करंट कहा जाता है। AC करंट का तो इसके अंदर ऑप्शन है ही है, लेकिन इसके साथ साथ इसके अंदर DC इन पावर्ड, यानी कि 12 वोल्ट किसी भी बैटरी के साथ आप इसको पावर दे सकते हैं, वो मोड भी इसके अंदर अवेलेबल है। तो चलिए अब इसको हम अनबॉक्स करके देख लेते हैं कि इसके अंदर हमें मिलता क्या क्या है। जल्दी से इसकी ये टेप उतार लेता हूँ। जी, तो इसके अंदर सबसे पहले हमें ये कुछ मैनुअल्स और चीज़ें मिली हैं, हम इसमें देख लेते हैं क्या क्या है। सबसे पहले तो इसके अंदर एक वारंटी कार्ड हमें मिला है। यूज़र मैनुअल है इसके अंदर। और ये जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ 12 वोल्ट DC पावर्ड इसके अंदर मोड है, जो इन केबल्स के ज़रिए हम किसी बैटरी के साथ इसको चला सकते हैं। उसके बाद हमें एक रिमोट मिलता है जो कि आप देख सकते हैं। इन चीज़ों को मैं साइड पे रखता हूँ। नेक्स्ट चीज़ जो हमें मिलती है वो हमारा ये पावर अडाप्टर है, जो कि डायरेक्ट AC के साथ जब आप चलाना चाहते हैं AC वोल्टेज के साथ, तो आपको ये अडाप्टर लगाना पड़ता है, जो कि 12 वोल्ट का अडाप्टर है। मैं आपको जल्दी से निकाल के बताता हूँ। जी, ये देखिए 12 वोल्ट, 13.5 वोल्ट, 1.5 एम्पेयर का ये DC अडाप्टर है,
जो कि डायरेक्ट एसी के साथ आप एसी करंट के साथ लगाकर आप इस स्पीकर को यूज़ कर सकते हैं। सॉरी। नेक्स्ट चीज़ जो हमें मिलती है वो इसका ये माइक है, जो कि जिसके ऊपर लिखा हुआ था कि ये गोल्डन माइक इसके अंदर बिल्ट इन मौजूद है। वायरलेस माइक है। इसके ऊपर 3 किस्म के ऑप्शंस मौजूद हैं, ऑफ, म्यूट और ऑन का। इसको हम बाद में देखते हैं। उसके बाद हमें मिलती है अपनी ये डिवाइस। बॉक्स को हम साइड पे रख देते हैं और मैं जल्दी से खोल लूँ। तो ये है हमारा ब्लूटूथ स्पीकर, आप देख सकते हैं। बहुत अच्छी फिनिशिंग में ये हमें मिलता है और इसकी फ्रंट साइड पे इसके वही 12 इंच का जो है वो स्पीकर है, वूफर है। और उसके बैक साइड पे देखें तो हमें टायर्स व्हील्स हमें मिलते हैं, क्योंकि ये एक ट्रॉली स्पीकर है। इसको आप कहीं भी लेके जा सकते हैं अपने साथ। उसके बाद एक एंटीना है जो कि हमारे माइक के लिए चाहिए होता है और FM रेडियो के लिए चाहिए होता है। उसके बाद कुछ इसके कंट्रोलर्स, जिसमें सबसे ऊपर वॉल्यूम है, टर्बल है, बेस, इको और माइक वॉल्यूम। उसके नीचे हमें जगह मिलती है DC 13.5 वोल्ट, जो हमारा ये वाला DC अडॉप्टर है वो लगाने के लिए। उसके नीचे हमें माइक इनपुट मिलती है कि अगर आप वायरलेस माइक इस्तेमाल नहीं करना चाहते, आपके पास कोई वायर्ड माइक है, आप वो भी इसके साथ प्लग इन कर सकते हैं। और उसके बाद ये जो नीचे एक सॉकेट बनी हुई है, इसके अंदर आप ये जो हमारी DC वायर्स मिली हैं, इनके देखें 2 साइडें इस तरह की हैं जो कि डायरेक्ट इसके अंदर लग जाएंगी, और ये 2 क्लिप्स जो हैं वो हमारे बैटरीज के ऊपर लगेंगे। मैं इसको जल्दी से ऑन कर लेता हूँ। तो इस वक्त ये हमारा स्पीकर ऑन हो चुका है। इस वक्त इसके ऊपर हमें कुछ मोड्स मिल रहे हैं। मोड मैं जल्दी से चेंज करके देखूं तो इसके अंदर ब्लूटूथ मोड है, FM रेडियो का मोड है, ऑक्स इसके अंदर है, और उसके बाद सेकंड नंबर पर हमें रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है इस तरह की हमें। और नीचे अगर हम देखें तो इसके ऊपर USB और TF कार्ड की जगह 2 स्लॉट्स हमें मिलती हैं। एक में हम USB लगा सकते हैं और दूसरे में TF कार्ड लगा सकते हैं। और उसके बाद हमारे पास ये एक ट्रॉली है जो हम इसे कहीं भी इसे लेकर जा सकते हैं इसके ज़रिए। अच्छी बिल्ड क्वालिटी है। उसके बाद एक चीज़ जो मैं आपको बताना भूल गया हूँ और मुझे पसंद भी आई है, क्योंकि इससे पहले जितने भी ऑडियोनिक के स्पीकर्स आते थे उनके जो रिमोट की जो फंक्शन थे, यानी कि रिमोट का जो सेंसर था वो बैक साइड पे था, जिसका कोई एक कह सकते हैं कि जवाज़ नहीं बनता था पीछे देने के लिए, क्योंकि स्पीकर जब फ्रंट पे होता है तो आप इसे रिमोट के ज़रिए फ्रंट से कंट्रोल कर रहे होते हैं। इस दफ़ा इन्होंने एक बहुत अच्छी चीज़ की है कि सेंसर जो है रिमोट का वो यहाँ पर सामने दे दिया गया है। जी व्यूअर्स, आपने अभी आइडियोनिक के मस्ती 125 की अनबॉक्सिंग देखी। अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिए, और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है इसको लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं कोशिश करूँगा कि इस स्पीकर की जो रिव्यू वीडियो है वो बहुत जल्द इस चैनल पर अपलोड करूँ, और उसके फ़ीचर्स को कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं और वो कैसे काम करती हैं, वो सारी चीज़ें मैं यूज़ करके आपको बताऊँगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद। For more updates, please subscribe our channel.